श्रीमान आपका नाम? सोम सिंह। आपने ये जो दवाई ली है जी। किस चीज़ के लिए ली है? खांसी के लिए। इससे पहले भी ली आपने ये दवाई? जी। तो क्या कुछ काम करती है दवाई? हाँ, थोड़ा आराम। कैसी खांसी थी? खांसी तेज थी। तेज थी? कितने समय से थी? वैसे तो समय तो कम सही थी, लेकिन वो खांसी से बड़ी बुरी हालत थी। अच्छा, जैसे एलर्जिक होती है हाँ जी। इस टाइप की? जी। रात में भी होती थी? रात में होती थी, जैसे लेटते थे ना, हाँ। तो जब ज़्यादा होती थी। तो इसको पिलाने से थोड़ा काफ़ी आराम मिला है, थोड़ा क्या काफ़ी आराम मिला है। काफ़ी आराम मिला है। अच्छा, इससे पहले जो आप कोई दवाइयाँ इस्तेमाल करते थे उससे नहीं इतना आराम मिलता था? हाँ, उससे मिलता नहीं था, वैसे तो सही बात तो ये थी। अच्छा, मिलता ही नहीं था। हाँ। उसमें आप एलोपैथिक दवाई यूज करते थे इससे पहले, या आपने आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी यूज करी? नहीं, आयुर्वेदिक ही यूज की है, एलोपैथी न, सॉरी, एलोपैथिक ही यूज की है। अच्छा, आयुर्वेदिक तो ये आपसे ही लिए। आयुर्वेदिक ही फर्स्ट टाइम यूज करी जी आपने, जी जी। और आपको इससे बढ़िया आराम मिला। जी। इसके रिगार्डिंग आप किसी और दर्शकों के लिए कुछ कहना चाहेंगे? हाँ, मैं तो ये कहूँगा कि वो भी इस्तेमाल करें, ठीक है। उनको फ़ायदा होगा। धन्यवाद।